वही है, वही बचाना रहता है बस। बच गया, अब निकल जाएगा, आपको टिकट नहीं इधर के। इधर फंसा फंसा के मारते जाइए। हथौड़ा था, छेनी हथौड़ी लेके, नहीं तो बैठता कोई मिस्त्री। दे वो 60 रुपया। करा हम बिल्कुल 10 बढ़ा दीजिए क्या ऐड करा तू भी कर 5 बार। अरे पैसा तो देना हमरा हो वापस कितना पैसा मांगा 20 रुपया दिए थे आपको। हाँ 20 रुपया दिए ना। अरे 50 रुपये काटिएगा 10 रुपये दे दिए हैं खाने के लिए है। अरे पैसा है जी आपके पास? अरे अकाउंट में पैसा आया 10,000 500 पूरा पूरी कीजिए ना जी। कर रहा है दिमाग खराब ना है। 500 रुपये पूरा पूरी कीजिएगा। हागत मिलवे कर रहा है आपको 500 पूरा पूरी कीजिए। हम कहाँ देंगे देगा था ना कोई। हाँ हम तो दे रहे हैं, हम तो इतने सामान के पैसा दे रहे हैं। पैसा हमारा तो समाज देश है तो पैसा हमारा होना चाहिए। हम लेता है हम तो पूरा दे रहे हैं। आपको होना चाहिए तो पार्टी। हम थोड़ी पैसा मांग रहे हैं हम यही थोड़ी लेते हैं। अस्सी का समझ देते ना 80 का ना। हाँ 70 रुपया सवा 30 रुपया से 50 120 रुपया 120 रुपया 60 रुपया 180 रुपया 180 रुपये तो हम सरकार हुआ हो ना 500 पूरा कर दीजिए। अपना तरफ से 180 का बराबर डिस्प्ले कितना है मिल जाएगा वही आएगा 13-14 का क्या हुआ भाई कितना में खोलना कितना में लगाना कितना में लगाना इसीलिए ड्यूटी करेंगे लाभ पहले कितना बजे ड्यूटी 7 बजे आता था आता है 12 बजे 8 बजे 4-5 6 बजे चले जाता है लाभ में आता है। गर्मी बढ़ गया भाई नहीं इसीलिए थोड़ा लेट सोते हैं तो लेट उठते हैं। अरे पैटर्न ना सिखा हमरा आज फोन बना के जाएंगे। आज हुआ 2 साल हो गया। खटनी तो लग जाता है ना तो ना आज हमारा इसमें चाहे 120 रुपये तो अभी में कमाई थी सामान में। इसमें कोई ऐसा मशीन नहीं आता है कि फ़ोन को डालिए उसमें निकल के सब अलग हो गया? वो आता है चाइना जाके लेना होगा। नहीं इसका आता है मालूम क्या दावने वाला खुद दावता है ना तो खुद जाता है खुद टूट जाता है। हाँ खत्म कर दिया
पैसा लाए दिए थे ना लाइए कछुआ लगेगा हाँ जी हाँ हम क्या पैसा दिए दिए 100 रुपया किया ना पैसा उधर से जो लौटा के 270 रुपये हैं चलिए है 200 के नोट 50 अभी 300 का ऑलरेडी होता भी है 300 को दिए हैं 300 बुरा है ना कहाँ घुरा दिए नीचे 370 300 का था हाँ, नीचे। अब 370 का रख लिए 270 के 300 से हम दिए थे हैं तो दिए थे आपके हाथ में कहाँ में हाथ में है 370 का है 200 के नोट 100 के नोट जरूर नहीं होगा तू तो 300 वाला दे ली नीचे ना तू तो 300 रुपया दिए ना 300 रुपये डाला हूँ निकाल के उन्होंने रख ले बंदे 300 रुपये कैमरा लगा भाई ऐसे नो तीन जगह उठा के रखी थे वहाँ 270 रुपया है हाँ 270 रुपया है वहाँ पर नहीं था 300 था ना 300 ना है 300 तो आपके हाथ में यहाँ पर भी ये ऐसे हट गोन में यहाँ पर कर ले खेल चला वहाँ पर मैं बोलिए यहाँ बिक्की भाई का हट गोन में देखा भी चल अरे वहाँ देखिए पैसा 50 शर्ट है वो हाँ हाँ 300 दिए थे ना 300 दिए ना तो फिर मैं गला में रखना है और गरमा में है फिर दिए हैं 300 याद क्या लीजिए बढ़िया से ऐसा पैखाना हो गया आज हाँ तब खाना में जाके याद करिए उन्हें याद कर रहे हो खाना में वो जितना गर्म होता है तुरंत छोड़ देते हैं 200 पे आया 100 के नोट ओकरा दे 200 खत्म आदमी है कहीं डंडा का काम नहीं करना चाहिए आवेगा ना ठीक है ये बता दो भाई वाले उसने नहीं ये बड़का ठीक है ये मारे छोटे तेज के ज़्यादा घाट पहले बाप कर जाता है पर चक्कर में मारे तो माथा खराब है नदिया